है तो गाइस, कैसे हो आप सब। आपके लिए फिर से आ गए न्यू वीडियो लेके। आज हमारे पास BS6 टेम्पो आया है यार। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और नीचे लाल वाला बटन दबा के ऑल पे सेट कर लो, क्योंकि इसी तरह की हम वीडियो चढ़ाते रहते हैं। देख सकते हो भैया वायरिंग कर रहे हैं। ECM की वायरिंग उड़ गई थी पूरी, इसकी रिपेयरिंग कर रहे हैं इसे। और एंड तक देखते रहिए वीडियो को। एंड में आपको पता लगेगा किस तरीके से वायरिंग होती है और किस तरीके ECM से स्टार्ट होती है गाड़ी। देखो कपलर वगैरह लगा दिया है और अब स्टार्ट